आओ आओ गाइस, जैसे मैंने रिकमेंड किया था आपको, आप यहाँ पे आओ, ट्रैकिंग करो, पेट कम करो, शुद्ध हवा लो, एंजॉय करो। कैसा लग रहा है बच्चों? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, मजा आ रहा है। हाँ, चिपका दिया। अरे ये कैसे कैसे बंदे आए भाई मेरे उसमें। ये फैमिली के बंदे। यू बताइए जरा, घूमने का कैसा है? बहुत मजा आ रहा है, बहुत अच्छा मौसम है। बहुत अच्छा है। हाँ, आप भी जरूर आइए। जरूर आइएगा, बुध प्रकाश जी के साथ बहुत मजा आ रहा है। सीरियसली।